अकोला महानगरपालिकेत आय एमने आंदोलन केले असून मनपा आयुक्त सुनील लहाने यांच्या कक्षाच्या वर चढत हे संघर्ष आंदोलन करण्यात आले आहे तर अकोला शहरातल्या प्रभाग क्रमांक एक दोन तसेच सात या स्लम एरियामध्ये सरकारने जी आर दोन हजार सतराच्या नुसार पट्टे वाटप आणि अधिकृत आणि घरकुल वाटप केले नाही तर ते तातडीने वाटप करण्यात यावे या मागणीसाठी आज एम आय एमने संघर्ष आंदोलन केले आहे तर काही ठिकाणी मनपा आयुक्त यांच्या कार्यालयासमोर बसून ठिया दिला आहे जोपर्यंत मनपा आयुक्त येऊन चर्चा करीत नाही तोपर्यंत इथून उठणार नाही असा इशारा या ठिकाणी आंदोलनकर्त्यांनी दिला आहे आज हमने अकोला एम आय एम की तरफ से संघर्ष आंदोलन किया ये संघर्ष आंदोलन इसलिए था क्योंकि आम जनता की एक ही डिमांड होती है रोटी कपडा और मकान रोटी का बंदोबस्त सबका हो जा रहा है कपड़े का बंदोबस्त सबका हो जा रहा है लेकिन मकान का बंदोबस्त नहीं हो रहा हो पा रहा है मौजूदा सरकार ने दो तक के हर मकान के अंदर घर को स्किन देने की एक घोषणा की थी लेकिन यहाँ पर अकोला में वो ढकोस की बातें नजर आती है हमने वारंबार बार बार हम कमिश्नर साहब से मिले कलेक्टर साहब से मिले हमने डिमांड भी की कि पट्टे वाटप लिया जाए जिस तरह से प्रभा क्रमांक एक है दो है प्रभा क्रमांक सात है इसी तरह से अकोला के अंदर अस्सी सलम इलाके हैं इन सलम इलाक़ों के साथ में सिर्फ़ और सिर्फ झूठे वादे किए जा रहे हैं इसलिए हमने ये मांग की थी हमारा आंदोलन था कि हमारी मांग ये थी कि आप जो है वो पट्टे वाटप की अमल बजावनी पूरी तरह से ईमानदारी से करें और घर कुल की स्कीम हर गरीब तक के पहुँचाए क्योंकि हर गरीब घर का इंतज़ाम नहीं कर सकता है और सरकार का वादा था कि वो घरकुल पूरी लोगों को पहुँचाएंगे हमने कमिश्नर साहब के चेंबर के ऊपर चढ़ कर ये संघर्ष आंदोलन किए अगर अब भी हमारी मांग को नज़रअंदाज किया गया